सो गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सब। वैसे तो मॉर्निंग में जल्दी उठता हूँ, लेकिन आज संडे था तो उठने में थोड़ा लेट हो गया। फिर मैंने सोचा क्यों ना आज की मेरी दिनचर्या मैं आपको इस साइलेंट ब्लॉग के माध्यम से बताऊँ। जी हाँ, आपने सही सुना, साइलेंट ब्लॉग। विच में इसमें डायरेक्ट मैं ब्लॉग नहीं करूँगा, ब्लॉग में बोलूँगा नहीं, बस आपको वॉइस ओवर के थ्रू समझाने की कोशिश करूँगा। तो चलिए इस खूबसूरत सुबह की शुरुआत चाय बना के की जाए। देखिए, वैसे तो जनरली जिया ही हर सुबह चाय बनाती है, लेकिन कभी कभी संडे को अपनी भी ड्यूटी लग जाती है। मेरे घर की बालकनी का फ्रंट ईस्ट की तरफ है, जिसके कारण मॉर्निंग में धूप डायरेक्ट बालकनी पे पड़ती है। आज की मॉर्निंग बड़ी कड़क धूप से हुई। फिर मेरी नज़र बेचारे इस पेड़ पे पड़ी, जो फिर काफ़ी सूखा हुआ था। फिर अपन ने भी झट से एक जग पानी डाल दिया। फिर हम मार्केट की तरफ निकले, क्योंकि आज जिया ने पराठे बनाए थे, तो दही और बटर लेके आना था। ये रही पराठे की पिक, जो शायद आपने मेरी इंस्टाग्राम की स्टोरी में देखी। चलिए फिर इस पराठे का आनंद लेते हैं। और हमारी खुशी को भी ये पराठा बहुत पसंद है। और हाँ, हम लोग जब भी अक्सर खाना खाते हैं तो ये तारक मेहता का उल्टा चश्मा तो लग ही जाता है। ये जो कप आप देख रहे हो, ये मेरी छोटी वाली दीदी ने इस बार की राखी के साथ भेजा था, तो तब से लेके अब तक मैं इसी में ही कॉफ़ी पीता हूँ। तो आज हमारी खुशी ने चार्ट निकलवा दी, जिसमें बेसिकली कलर भरना होता है। तो मैंने भी अपनी कलाकारी दिखा दी खुशी के साथ, और हम दोनों ने साथ साथ में कलर किया। First family trip with our baby son. Laughter echoes with everyone. Holding hands while make some waves. वैसे तो आज पूरे दिन हमने घर पे ही बिताया, क्योंकि कभी कभी अपने घर पर ही छुट्टी के दिन सुकून से रहने का मजा ही अलग होता है। चलिए ठीक है फिर, आई होप आपको ये साइलेंट ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज़ कमेंट करें, और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें आपके दोस्त का चैनल किशोर ब्लॉग। आपके ये करने से बस हमें नेक्स्ट वीडियो बनाने का हौसला मिलता है। थैंक यू, बाय बाय। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। टेक केयर।